Hi kids, welcome to It's All About Quiz Learning. Today we'll meet the birds to know their names and sound. Peacock, इसे हिंदी में मोर कहते हैं। ये हमारे भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। डव, जिसे हिंदी में सफेद कबूतर कहते हैं। स्पैरो, हिंदी में गौरैया। मकाओ, ये एक प्रकार का तोता ही है। क्रो, हिंदी में कौवा। डक, जिसे हिंदी में बदक कहते हैं। पिजन, जिसे हिंदी में कबूतर कहते हैं। कोकाटो, हिंदी में काकातुआ। पैरट, हिंदी में तोता। स्वैन, हिंदी में हंस। ईगल, हिंदी में गरुड़। आउल, हिंदी में उल्लू। ईमू, हिंदी में इसे ईमू ही कहते हैं। फ्लेमिंगो, इसे हिंदी में राजहंस कहा जाता है। वुडपिकर, कठफोड़वा। रूस्टर, यानी मुर्गा। चिकन, ये मुर्गी। वल्चर, इसे हिंदी में गिद्ध कहते हैं। पेंगुइन, इसको पेंगुइन ही कहते हैं हिंदी में भी। किंगफिशर, इसे हिंदी में किंगफिशर ही कहा जाता है। Thanks for watching. If you like our video, please like and subscribe to our channel and don't forget to share with your friends.